दोस्तों, अगर आप यह सोचते हैं कि एक इंसान ही इंसान की तरह बोल सकता है, तो शायद आप गलत सोचते हैं। और अब जरा यह देखिए। Hello. Hi. Hi. Hello. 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 Hi. Hi. दोस्तों, आपको बता दें, यह बाइट नेक का किरू अफ्रीका में देखने को मिलता है और इनका इंटेलिजेंट लेवल इतना हाई होता है कि यह इंसानों की मिमिक्री भी कर सकते हैं। Hello. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello. और दोस्तों, इसी तरह की और नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज।